नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ अपना एक अनुभव शेयर करूंगा कि मेरे बचपन में बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम बनी रहती थी। पूरे साल भर लगभग बना ही रहता था और जेब में लगभग 2-2 रुमाल मेरे पास हमेशा रहते थे। क्योंकि जुकाम हर समय बना रहता था, बलगम बनती रहती थी, साइनस की समस्या हमेशा ही रहती थी। तो ये समस्या के कारण कभी बार क्या होता है कि आपको खुद को बड़ी हीन भावना होती है, बड़ा बेकार सा लगता है। कभी किसी के साथ बैठे हैं या कहीं बाहर गए या पढ़ाई कर रहे हैं, आपके साथ कोई और है तो आपको जुकाम हो रखा है, आपको बड़ा एक अपने अंदर बड़ा ही बेकार सा अनुभव सा होता है। तो ये सब जो समस्या है, जिन्हें बार बार जुकाम हो जाता है, वैसे तो साल में अगर 1 बार या 2 बार जुकाम हो तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, बॉडी डिटॉक्स ही होती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिन्हें हर समय जुकाम बना ही रहता है, सर्दी जुकाम कफ कोल्ड कुछ ना कुछ प्रॉब्लम बनी रहती है, गले में बलगम बनी रहती है, कभी रेशे वाला जुकाम है, कभी पानी वाला जुकाम है, तो ये जो समस्या है बड़े ही सरल तरीके से इसका समाधान हो सकता है। और इसका सरल सा समाधान आज मैं आपको बताऊंगा, जो मैंने स्वयं पे किया और मुझे बहुत ज़्यादा लाभ मिला। और साथ साथ इसे सर्दी खांसी जुकाम ही ठीक नहीं होगा, नज़ला ही ठीक नहीं होगा, उसके साथ साथ जो कब्ज की समस्या है उसमें भी बहुत बड़े लेवल पर आपको राहत मिलेगी। और इसका बड़ा ही सरल सा तरीका है, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको लेना है 50 ग्राम मिश्री। ये मिश्री जो है ये धागे वाली मिश्री होती है क्रिस्टल फॉर्म में, तो आपको यही वाली लेनी है। ध्यान रखें कि आपको ये वाली मिश्री जो सी ये होती है ना, ये वाली मिश्री आपको नहीं लेनी है। और मिश्री की जगह आप चाहें तो ये बूरा भी ले सकते हैं। देखिए, इसका कलर थोड़ा सा ना हल्का सा पीला होता है, ये चीनी के जैसा ही होता है, लेकिन चीनी नहीं है, ये बूरा है। ये पतंजलि का बूरा आपको कहीं पर भी पतंजलि स्टोर्स पर या पतंजलि चिकित्सालय पर मिल जाएगा, नहीं तो आप अपने नज़दीकी किराने की दुकान से भी खरीद सकते हैं। तो आप या तो ये मिश्री ले लीजिए 50 ग्राम या 50 ग्राम बूरा। और ध्यान रखिए, ये जो चीनी जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, तो चीनी आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है, तो चीनी भी नहीं लेनी और ये वाली मिश्री भी आपको नहीं लेनी है। तो 50 ग्राम मिश्री ये क्रिस्टल फॉर्म वाली, ये 50 ग्राम बूरा और 20 ग्राम काली मिर्च। काली मिर्च जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, ये वही वाली काली मिर्च है। आप चाहें तो पतंजलि का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप नज़दीकी किराने दुकान से ले लीजिएगा। ध्यान रखिए ये ओरिजिनल हो, क्योंकि आजकल मार्केट में वो पपीते के बीज भी मिल जाते हैं, तो कोशिश करें कि आप कहीं से जानकार से ही अच्छी लें। और ये जो बादाम है, बादाम आपको 100 ग्राम लेने हैं। तो बादाम अगर आप 100 ग्राम ध्यान से लीजिएगा कि बहुत सारी दुकानों पर क्या होता है कि आपको बादाम तेल निकले हुए मिलते हैं, तो ज़्यादा लाभ नहीं करेगा। तो ये तीनों चीज़ें बादाम, काली मिर्च और मिश्री, ये तीनों अच्छी क्वालिटी की ही लीजिए, तभी आपको पूरा लाभ मिलेगा। और ध्यान रखिए, जिन लोगों को अगर एसिडिटी की समस्या है तो वो काली मिर्च 20 ग्राम की जगह 10 ग्राम लें। और जिन लोगों को शुगर की डायबिटिक पेशेंट्स हैं वो लोग मिश्री और बूरा दोनों ही इस्तेमाल ना करें, तो वो लोग सिर्फ बादाम और काली मिर्च उपाय को करें। अब करना क्या है, अब इन तीनों चीज़ों को हमें मिला के मिक्स करना है मिक्सी में पीस कर। देखिए, अब हम इसमें मिक्सी में काली मिर्च डाल देंगे 20 ग्राम और 100 ग्राम बादाम और 50 ग्राम बूरा। अब इसकी जगह मिश्री भी डाल सकते हैं क्रिस्टल वाली। और अब इसको बंद करके एक बार मिक्सी में पीस लेते हैं। तो ये देखिए, ये एकदम पिस गई है। और साथ में आप 1 गिलास दूध को भी गर्म करके फिर गुनगुना करके ले लें। ये हमने पीस लिया है। इसको रोज रात को 1 चम्मच आपको गुनगुने दूध के साथ लेना है। इसके करने से आपको कितना भी पुराना नज़ला है, जुकाम है, कफ बनता है और आपको कब्ज भी कितनी पुरानी है, दोनों में एकदम बहुत ज़्यादा अत्यधिक लाभकारी होगा ये। तो इसलिए आप इसको रोज़ लें और इसका कोई नुकसान भी नहीं है। बादाम और काली मिर्च और खांड बहुत बढ़िया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर कुछ प्रश्न हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और साथ ही हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को फॉलो जरूर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ओम प्रणाम। नमस्ते जी, सदा रहो हंसते जी, चलो योग और आयुर्वेद के रास्ते जी।